सरकार द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार डीजे अपने टाइम पर बंद कर दिया जाएगा और ज़्यादा देर तक नहीं बजाया जाए। ऐसा करने पर डीजे और बारात मालिक के खिलाफ कार्यवाही की जा सकती है। डीजे के साथ कोई भी छेड़छाड़ न करें और ना ही डीजे ऑपरेटर और डीजे मालिक के साथ कोई बदसलूकी करें। हम आप लोगों के मनोरंजन के लिए ही आए हैं। डीजे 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 राजा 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 पुरुलिया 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 पुरुलिया। हमसे मुकाबला करना है तो अपनी सोच को अपडेट और औकात को अपग्रेड करो। डीजे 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 राजा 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 द मास्टर ऑफ पावर पे पावर पे पावर पे पावर पे पावर पे पावर पे। आज ते बस के ना जा पाइबे। आज तो का घिरिया घिरिया झुंझुनवा पुले मारा। गाड़ी के सामने लेकर आए। हमारी ताकत का अंदाजा हमारे जोर से नहीं दुश्मन के शोर से पता चलता है। क्या डराएगा मौत का मंजर, हमने तो जन्म ही कातिलों की बस्ती में लिया। डीजे राजा रेमिक्स। अरे मैं हाथी पाला हूँ रे, लो मेरे हाथी का आवाज सुनो। डीजे में बीट बनाने वाले चमचों सुनो, इस लाइन में हम अभी तुम्हारे बाप हैं। रिवॉल्वर तो सिर्फ हम शौक के लिए रखते हैं।